बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, ये 1.5 टन का डीसी इन्वर्टर एयर कंडीशनर है जिसका कंप्रेसर चलता है और बंद हो जाता है, और साथ में इसका जो फ़ैन है वो बिल्कुल चलता ही नहीं था। तो उसके लिए हमने इसकी किट निकाल ली है, और साथ में हमने इसके जो सेंसर हैं वो हमने निकाल लिए हैं, क्योंकि ये जो डीसी इन्वर्टर एयर कंडीशनर होते हैं ज़्यादातर इनकी जो किटें होती हैं ना जी, वो ख़राब हो जाती हैं। और अब मैंने इसका ये जो कवर है उसको मैंने खोला है ताकि मैं ये जो इसका इधर सेंसर लगा हुआ है ना एक, उसको निकाल सकूं, जो कि उन्होंने इधर लगाया हुआ है। ये रहा। इस सेंसर को मैं निकाल लूँगा। ये है जी सेंसर इसका। इस सेंसर को निकालने के लिए हमें इसका ये कवर उतारना पड़ा। अभी हमारे पास ये इसके सेंसर हैं। इन सेंसरों और इस पंखे को और प्लस इसकी किट को हम सर्विस स्टेशन भेजेंगे, और किट को और इस पंखे को रिपेयर करवाएंगे और चेक करवाएंगे। फिर हम इसमें लगाकर इस एयर कंडीशनर को चलाएंगे। और इस एयर कंडीशनर की हमने गैस भी डालनी है, क्योंकि इसका फ़ैन और कंप्रेसर नहीं चल रहा था ठीक से, इसलिए हमने फिर इसमें गैस चार्ज नहीं की।